हेलो एवरीवन। आज आपके सामने मैं एक बहुत ही टेस्टी इटालियन डिश शेयर करने जा रही हूँ। उसका नाम है बेक चिकन चीज़ पास्ता। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो चिकन पास्ता विद वाइट सॉस बनाने के लिए सबसे पहले तो आप लें पास्ता। मैंने यहाँ 500 ग्राम्स ऑफ पास्ता लिया है और पहले मैं वाइट सॉस बनाऊंगी और उससे पहले मैंने यहाँ पर पानी बॉईल करने के लिए रखा है ताकि मैं अपने पास्ता को बॉईल पहले ही कर लूँ। और जो वाइट सॉस हमें बनाना है उसके लिए मैंने यहाँ लिया है 3 कप्स ऑफ मिल्क और 3 टेबलस्पून ही मैंने लिया है मैदा, 2-3 टेबलस्पून यहाँ लिया है मैंने बटर और कुछ स्पाइसेस हैं जैसे सॉल्ट है 1 टीस्पून मैंने लिया है चिली फ्लेक्स और 1 टीस्पून ही मैंने लिया है यहाँ पर ऑरिगेनो। ये हमारा पानी बॉईल हो गया। मैं इसमें डालूंगी 1 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल और इसमें ये डालूंगी 500 ग्राम्स ऑफ पास्ता आप अपनी मर्जी का कोई सा भी टाइम ले सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा स्टिर करूंगी और इसे यहाँ छोड़ दूंगी। ये बॉईल होता रहेगा जब तक हम अपना वाइट सॉस बनाते हैं। मैंने यहाँ लिया है 2 to 3 टेबलस्पून ऑफ बटर जो मैं इस पैन में डाल रही हूँ। जैसे ये हल्का सा गर्म होगा आप इसमें डालेंगे मैदा, इसको अच्छे से स्टिर करें। अब उसमें डालें आप दूध, इसे आप अच्छी तरह स्टिर करें ताकि इसमें कोई लम्स ना आए। ये देखें अब ये थोड़ा क्रीमी होना शुरू हो गया। अब आप इसमें मिलाएं ये जो स्पाइसेस रखे थे हमने। ऑल डन। बस इसको थोड़ी देर और पकाएं जब तक ये थिक हो जाए और बस उसके बाद फ्लेम ऑफ करें। वाइट सॉस डन हो जाएगा। फिर हम अपने पास्ता और फिर हम अपनी चिकन की तरफ जाते हैं। चलिए जी, लेट्स मूव ऑन टू द चिकन पार्ट। इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पर 400 to 500 ग्राम्स ऑफ चिकन और इसको मैंने छोटे छोटे साइज़ में पतले काट लिए हैं। उसके अलावा जुलियन कट मैंने यहाँ पर लिया है बेल पेपर्स, उसको रेड और ग्रीन मिक्स है। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिया है एक चिकन क्यूब। आप नॉन मैगी जो भी हलाल में ले लें। 1 टीस्पून मैंने यहाँ लिया है चिली फ्लेक्स और 2 टीस्पून मैंने यहाँ पर लिया है तिक्का मसाला। आप अदर मसाला भी डाल सकते हैं और अगर आपको मसाले पसंद नहीं है तो इसकी जगह आप जस्ट ब्लैक पेपर डाल दें। यहाँ पर मैंने लिया है हाफ अनियन और उसको चॉप किया है, 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट और 2-3 मैंने यहाँ ग्रीन चिलीज़ ली है। ये भी आप स्किप कर सकते हैं अगर आप ज़्यादा तीखा नहीं खाते। और यहाँ पर मैंने लिया है 1 टेबलस्पून ऑफ हॉट सॉस और 1 टेबलस्पून ही मैंने लिया है यहाँ पर पास्ता सॉस। तो ये है चिकन के सारे इंग्रेडिएंट्स। अब चलें हम चिकन को बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं 2 टेबलस्पून ऑफ ऑलिव ऑयल डाल रही हूँ इस पैन में। उसके बाद मैं इस पर डालूँगी ये सारी चीज़ें। पहले आप इस पर डालें ये अदरक लहसुन का पेस्ट, जैसे हमारी चिकन ने कलर चेंज कर लिया अब हम इसमें पहले मिलाएंगे ये सारे मसाले। टिक्का मसाला एंड क्रश पेपर्स। इसको मिलाएंगे और अब हम इस पर कुछ और चीज़ें मिलाएंगे। ये जो चिकन क्यूब है इसको मैंने पानी में थोड़ा सा डिज़ोल्व करने की कोशिश की है। ये डालें, इसको अच्छे से मिलाएं।
हमने किसी भी चीज़ में अभी तक सॉल्ट नहीं डाला, ना चिकन में डाला, ना पास्ता बॉईल करते हुए डाला। तो अभी ये एक जो चिकन क्यूब है इसमें जितना सॉल्ट होता है वो इनफ होगा, हमें मज़ीद सॉल्ट ऐड करने की मोस्ट प्रॉब्ली ज़रूरत नहीं होती। लेकिन अगर आपको लगे कि वो सॉल्ट कम है तो आप थोड़ा सा मिला लें। अब मैं इसमें डालूँगी ये बेल पेपर्स, मिलाकर ये जो हमारे पास सॉसेस हैं, 2 श्रीराचा और पास्ता सॉस, ये डाल दूँगी। इसको मिलाएं, बस 2-3 मिनट पकाएं। चिकन तो वैसे ही फ्राई होते होते बेचारी पक गई, और ये सारी चीज़ें भी बहुत ज़्यादा देर तक नहीं बनती। बेल पेपर्स भी फ़ौरन ही बन जाते हैं, और हमें इनको अभी बेक भी करना है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इनको कि हम अगर अभी भी चाहें तो रोक सकते हैं। बस अब आप इसे ढक दें और चूल्हा बंद कर दें। चलें अब हम इसकी लेयरिंग कर लेते हैं। सबसे पहले आप जिस भी पैन में आपको बेक करना है आप वो उसको ग्रीस करें। चलें सबसे पहले हम इसमें डालते हैं ये पास्ता। पास्ता के ऊपर आप डालें पहले वाइट सॉस, चिकन, उसके ऊपर आप ये हीरो जो है मोज़रेला और शेडर चीज़ इसको डालें आप। ये हमारी लेयरिंग डन हो गई। अब मैं इसे बेक करने के लिए रखती हूँ 350 डिग्री पे सिर्फ 20-25 मिनट, जब तक ये ऊपर का चीज़ मेल्ट ना हो जाए, इसका कलर चेंज ना हो जाए। और बेक करके मैं आपको दिखाती हूँ। हमारा पास्ता बन गया, बनकर तैयार हो गया। ये इतना यूनिक डिश है कि तमाम पास्ता लवर्स इसको बहुत पसंद करने वाले हैं। आप प्लीज़ इसे ज़रूर बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपका ये पास्ता कैसा बना। थैंक यू।